हे गाइस, दिस इज साइबुद्दीन। आप देख रहे हो ऑल इन वन वीडियो। दोस्तों अमेजन ने फिर से क्विज लॉन्च किया जो वेडनेसडे पे लॉन्च करता है। जैकपॉट क्विज वो फिर से आज लॉन्च कर दिया है वेडनेसडे पे। ठीक है दोस्तों, इसको विन करके आप खेल के विन कर सकते हो। यहाँ पे LG फ्रिज मोर एटसेट्रा दोस्तों बहुत प्राइज है। यहाँ पे फर्स्ट प्राइज है LG का जो प्राइस दिख रहा है LG फ्रिज। सेकेंड प्राइज है दोस्तों 15,000 रुपया। ठीक है, थर्ड प्राइज है दोस्तों OnePlus TV दोस्तों। और दोस्तों चौथा प्राइज है 1,000 रुपया, इसको 10 जन को मिलेगा। और दोस्तों ये इको डॉट का एक प्राइज है, इसमें लास्ट क्वेश्चन का मतलब फाइव प्राइज दोस्तों। ये 5 प्राइज ये ऑल न्यू इको डॉट दोस्तों इसको। ठीक है, अब चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं मेरा नसीब में क्या है। ठीक है दोस्तों, अभी मेरे को ये 15,000 वाला, सॉरी दोस्तों मेरा बैड लक है, मेरे को कुछ नहीं मिला है। आप सही कीजिए, फिर आपको आंसर सही रहे तो आपको देख लेना। मैंने दूसरे मोबाइल से भी खेला था, उसका आंसर है ऑल 4 नंबर क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों, मतलब। ठीक है दोस्तों, इसके लिए इतना ही, फिर मिलता है अगली क्विज में।